दोस्तों इस बच्चे की माँ गुजर गई होती है और उसका साथ देने के लिए सिर्फ उसका एक भाई होता है। उस बच्चे की बहन एक दूसरे बच्चे से एक दिन टैंक वाला खिलौना मांग रही होती है, पर वह बच्चा उस बच्ची को गरीब बोल के भगा देता है। फिर उस बच्ची का भाई वहां आ जाता है, फिर अपनी बहन से कहने लगता है बहन मैं तेरे लिए खिलौना बनाऊंगा। फिर उसका भाई टैंक वाला खिलौना बनाने में लग जाता है। फिर वह छोटी बच्ची का भाई पड़ोस से टैंक के लिए सामान चोर के लाता है, जिसकी मदद से वह टैंक को बनाना स्टार्ट कर देता है। फिर उसका भाई अपनी छोटी बहन के लिए उसके मनपसंद कलर उसमें लगाने लगता है। आगे देखने से पहले अगर आप भी अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में आई लव यू माँ लिख दे। फिर दोस्तों वह लड़की का भाई उसके लिए एक मजेदार टैंक बना देता है, जिससे उसकी बहन बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और वह दोनों